तेज रफ्तार में ट्रक आता है और चिड़िया के ऊपर से ट्रक निकल जाता है। आसपास के लोग मुनमुनी चिड़िया को अस्पताल ले जा पाते, जिससे पहले ही मुनमुनी चिड़िया मर चुकी थी, पर उसकी आत्मा अभी भी भटक रही थी उस ट्रक के मालिक से अपना बदला लेने के लिए। मुनमुनी चिड़िया पहले अपने घर जाती है। मुनमुनी चिड़िया का ये रूप देखकर उसकी बहन टुनटुनी डर जाती है, पर मुनमुनी चिड़िया उसे बताती है कि मैं तुम्हारी बहन मुनमुनी हूँ। फिर मुनमुनी चिड़िया अपनी बहन टुनटुनी को पूरी बात बताती है। टुनटुनी ये बात सुनकर टुनटुनी बहुत दुखी हो जाती है, जिसके बाद मुनमुनी चिड़िया उस ट्रक का पता